अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बहुत ही मुफीद फ़ायदे वाला कहवा बताने जा रही हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कोई भी स्टेप मेरी वीडियो का नहीं मिस कीजिएगा। पूरी वीडियो देखिएगा और कमेंट्स भी करके बताइएगा आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। चलें अब चलते हैं रेसिपी की तरफ। ये मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है 3 से 4 इंची का। 1 टेबलस्पून मैंने गुड़ लिया है। 3 अदद मैंने लहसुन के जवे लिए हैं और 3 से 4 इंची मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है। यहाँ मैंने 4 कप पानी लिया है क्योंकि मुझे 2 कप कहवा बनाना है, तो आपको जितना भी कहवा बनाना है आप उसका डबल लीजिएगा। अभी मैंने पतीली चूल्हे पे नहीं रखी है, मैं सारी चीज़ें ऐसे ही डाल दूँगी। ये मैंने इसमें गुड़ डाल दिया है, मैंने इसमें अदरक भी डाल दी है, लहसुन भी डाल दूँगी और दालचीनी भी मैंने इसमें डाल दी है और इसको मैं चूल्हे पे रख दूँगी। एक उबाल आने तक इसको मैं हाई फ्लेम पे पका लूँगी। पानी में मेरा उबाल आ चुका है। ये मेरा 4 कप पानी है, मुझे इसको 2 कप ही रखना है और ये देख लें बिल्कुल मैंने हल्के फ्लेम पे इसको मैंने रख दिया है और इसको आधे घंटे के लिए पकने के लिए रख दूँगी। कहवे को रखे हुए आधा घंटा हो चुका है, कहवा मेरा तैयार हो गया है। अब मैं इसको छान लूँगी और कपों में निकाल लूँगी। मैंने कहवा छान लिया है और ये बच गई ये चीज़ें, तो मैं इनको फेंक दूँगी। बहुत ही मुफीद है ये कहवा। आपको खांसी नज़ला बुखार हो तो आप ये बना लें और पी लें तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। इससे मेरी आने वाली वीडियो आपको पहले मिलेगी। इंशाल्लाह मैं मिलती हूँ आपसे नई रेसिपी में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।